हेलो गाइस, सभी को नमस्ते। एक न्यू वीडियो में चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अभी देखिए चैन पुली लगा के डीजे को उठाने वाले हैं इस गाड़ी में। तो यहाँ पर चैन पुली लगाया जा रहा है। देखो तो 40 kV का डीजे है ये। और यहाँ पे मिनमय है। देखो चैन पुली से अभी डीजे को उठा रहे हैं। अभी देखिए डीजे को गाड़ी में लोड कर दिया है। अभी ये डीजे को पूरे तरह से गाड़ी में उतार के वो चैन पुली को खोल देंगे ऊपर से। तो आज ये जो डीजे है, आज हम इसको हमने बेच दिया है, तो वहीं पर रखने के लिए जा रहे हैं आज। तो ये हमारा पहला डीजे था 40 kV का, तो आज इसको सेल कर दिए हैं। तो थोड़ा दुख भी हो रहा है क्योंकि पहला डीजे था हमारा। तो और 2 डीजे है घर पे, इन दोनों को इसको भी वहाँ पे रख लेके आना होगा। इसको सेल कर दे। अभी वहीं पर ही जा रहे हैं, आप लोग को दिखाते हैं। तो चलते हैं, पहले वहाँ पर जाके आप लोग को अनलोडिंग भी दिखाने वाले हैं। Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. तो अभी गाड़ी अंदर के रोड में लगा दिया है। अब जा रहे हैं अंदर। तो अंदर थोड़ा रास्ता खराब है, धीरे धीरे जा रहे हैं अंदर के तरफ। थोड़ी दूर है यहाँ से, दिखाते हैं आप लोगों को। तो देखिए थोड़ा सा अंदर का रास्ता हो गया है। यहाँ पर आगे की तरफ थोड़ा रास्ता खराब है। तो डीजे को अभी यहाँ पर सेट करके अभी यहाँ पर उतारेंगे। देखें देखो अभी उतार रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर अभी उतार लिया गया है डीजे को। और अभी फ्रेम को खोलेंगे। तो चलिए ब्लॉग को कंटिन्यू करते हैं। अभी डीजे लाने के बाद आज करीब 2 दिन हो चुका है। और अभी जो हम 2 डीजे लाए हैं 5 kV का, तो उनको टेस्टिंग करने वाले हैं। आज आपको वीडियो में दिखाते हैं, पूरा साउंड टेस्टिंग करेंगे। यहाँ पर अभी आप लोगों को दिखाऊंगा। टेस्टिंग करेंगे, इसलिए गाड़ी घुमाने के लिए जा रहे हैं। अभी देखिए ये वाला डीजे है 5 kV का। ये यहाँ पर एक है और यहाँ पर भी एक है, दोनों रखा हुआ है। अभी एक कोई लेके जाके वहाँ पे टेस्टिंग करेंगे, साउंड टेस्टिंग करेंगे, लोड देके देखेंगे। न्यू लाए हैं ये डीजे। देखिए देखो 5 kV का डीजे है। तो देखो डीजे ला के यहाँ पर उतार लिया हो। अभी बॉक्स को यहाँ पर निकाल के यहाँ पर टेस्टिंग करूँगा। तो देखो अभी ये रहा है 5 kV का डीजे। तो जहाँ पर बैटरी लगा रही है, डीजे देखो बैटरी लगा रहे। तो यहाँ पर एक पे सेटअप निकल रहे हैं। यहाँ पर डीजे है और यहाँ पर मशीन को एक 3000 का पीस 3000 का
यहाँ पर एम्पलीफायर भी निकाल लिया, 5 किलो का स्टेबलाइजर निकाल लिया। अभी कनेक्शन करेंगे और अभी टेस्टिंग करेंगे। शाम भी हो गई देखो। तो यहाँ पर सेटअप पूरा है, 2 टॉप 1 बेस यहाँ पर रेडी है। अभी टेस्टिंग करने वाले हैं, आप लोग को दिखाता हूँ। अभी देखो डीजी को स्टार्ट करेंगे। डीजी स्टार्ट हो चुकी है। मशीन को भी लाइन देने वाले हैं। यह दुनिया में कई रंग हैं, यह में कई रंग, यह रंग निराला है, पाया न भेद किसने यह कहना है। जो भी जानता है उसको समझता है, कुर्बान करे भी बहुत रहने वाला मेरा नाम है शंकर, मेरा नाम है शंकर, मेरा नाम है, मेरा नाम है शंकर, मेरा नाम है शंकर। तो अभी लो की टेस्टिंग कर रहे हैं इसमें। तो अभी लो की टेस्टिंग करके अंदर कर रहे हैं, बाहर नहीं कर रहे हैं। आप लोगों को लो के एक बार लो सुना दे। ये बात है, दोनों लो बज रहे हैं, दोनों लो सिर्फ लो बज रहे हैं अभी। तो लो का टेस्टिंग देख लिया है, टॉप का भी मतलब यहाँ पर एक पेयर का भी टेस्टिंग देख लिया है, लो का भी आप लोग टेस्टिंग देख लिया है। देखिए ये 5 kb के मतलब डीजे से चल रहा है। ये 5 kb के डीजे से 6000 वाट हमने आउटपुट निकाल के, आउटपुट मतलब यहाँ पर निकाला। ये 6000 का एम्पलीफायर है जो हमारा क्यूडियो का CA20 एम्पलीफायर है। ये 5 kb का डीजी चाहिए जो चला है हमने। तो बेस टेस्ट किया है, तो देखिए कैसा वाइब्रेशन आप लोगों को अंदर पता चला। देखिए तो साउंड टेस्टिंग हमने सुना है, आप लोग कैसा हुआ बताए। और थोड़ा सा साउंड टेस्टिंग करते, लेकिन अंधेरा हो गया है, काफ़ी देर से हम यहाँ पर आए थे। तो अभी साउंड टेस्टिंग जितना हो सके उतना ही आप लोगों को सुना है। अभी इन सबको जो बाहर निकला हूँ सबको अंदर रखना होगा। आप लोगों ने अंदर का बेस टेस्टिंग आप लोगों ने सुन लिया होगा, कैसा हुआ मतलब जरूर से कमेंट करके बताएं। तो इस वीडियो को एंड करते हैं। आशा करते हैं वीडियो जरूर से अच्छा लगा होगा। मिलते हैं किसी नए ब्लॉग में, वीडियो में। तब तक लिए टाटा बाय बाय।